दुनिया के 3 मोस्ट डेंजरस फॉरेस्ट जहां जाना अपनी मौत को दावत देने जैसा है। नंबर 1, अमेज़न रैन फॉरेस्ट। ये जंगल दुनिया का सबसे बड़ा और खतरनाक जंगल है। कहा जाता है कि अगर इस जंगल में कोई रास्ता भटक जाए तो उसका वापस लौट कर आना नामुमकिन है। इसी जंगल में दुनिया का सबसे बड़ा सांप ग्रीन एनाकोंडा पाया जाता है। नंबर 2, कांगो फॉरेस्ट। ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा जंगल होने के साथ साथ खतरनाक और डरावना भी है। कहा जाता है कि इस जंगल में ऐसे ऐसे कीड़े हैं कि अगर वह काट ले तो पल भर में किसी की भी मौत हो सकती है। नंबर 3, सुंदरवन फॉरेस्ट। यह जंगल नाम से जितना सुंदर है, अंदर उतना ही खतरनाक है। यह जंगल लगभग 10,000 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। इस जंगल में अजीब तरह के स्तनधारी जीव पाए जाते हैं। दोस्तों, अगर आपको ऐसी मजेदार और रोचक तथ्यों से भरी वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब